नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन मेडिसिन रिवाइव चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको टोरेक्स सिरप के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये जो टोरेक्स कफ सिरप मार्केट में उपलब्ध है, टॉर्क्यू कंपनी का आता है। दोस्तों 100 ml की पैकिंग में, बॉटल पैकिंग में मार्केट में उपलब्ध है दोस्तों, जिसकी कीमत है 76 रुपीज़ एंड 50 पैसे, यानी 76 रुपये और 50 पैसे। सबसे पहले जो टोरेक्स कफ सिरप मार्केट में उपलब्ध है, इसकी पैकिंग देखेंगे दोस्तों। ये बॉटल पैकिंग में उपलब्ध है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसे बॉटल पैकिंग इसका आता है। तो दोस्तों ये जो 100 ml का बॉटल पैकिंग टोरेक्स सिरप मार्केट में उपलब्ध है, इसके यूजेस, इफेक्ट एंड साइड इफेक्ट के बारे में पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों। सबसे पहले इसके यूजेस के बारे में देखेंगे दोस्तों। ये जो टोरेक्स कफ सिरप मार्केट में उपलब्ध है, इट इज़ यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ द कफ, यानी ये कफ सिरप है दोस्तों। आपको सर्दी खांसी है, जुकाम है, खांसी से रिलेटेड कुछ तकलीफ है, तो उसके लिए मेनली यूज़ किया जाता है दोस्तों। सभी प्रकार के खांसी के लिए यूज़ किया जाता है दोस्तों। आपके ड्राई कफ है या फिर कुछ कफ है आपको, या कंजेशन है, तो उसके लिए मेनली यूज़ किया जाता है। बहुत ही बढ़िया दवा है, बहुत ही जाना माना प्रोडक्ट है, वेल नोन प्रोडक्ट है। तो दोस्तों ये जो टोरेक्स कफ सिरप मार्केट में उपलब्ध है, इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे। इसके अंदर कौन से इंग्रेडिएंट है दोस्तों इसके अंदर डाइफेनारामाइन, अमोनियम क्लोराइड, टर्पिन हाइड्रेट एंड सोडियम साइट्रेट, 4 कंटेंट वाली दवा है दोस्तों। बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन कंपनी ने बनाया है दोस्तों ये जो कंटेंट इसमें है, इसके यूजेस देखते दोस्तों। टोरेक्स कफ सिरप इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ 4 मेडिसिन दोस्तों: डाइफेनारामाइन, अमोनियम क्लोराइड, टर्पिन हाइड्रेट एंड सोडियम साइट्रेट, विच रिलीव्स द कोल्ड सिम्टम। दोस्तों ये जो डाइफेनारामाइन, इट इज एंटी एलर्जिक विच रिलीव्स द एलर्जी symptom like runny nose, watery eyes and sneezing. जो ammonium chloride and terpene hydrate are the expectorant which decrease the stiffness of the muscle and help it removal from the airways. and दोस्तों ये जो सोडियम साइट्रेट इसके अंदर है, it is the mucolytic which thin and loosens the mucus, मेकिंग इट ईजियर टू कफ आउट। तो दोस्तों ये जो 4 कंटेंट वाली दवा है, मेनली इट इज़ अ कफ सिरप दोस्तों इसके साइड इफेक्ट के बारे में देखेंगे। ये जो टोरेक्स कफ सिरप मार्केट में उपलब्ध है, इसके साइड इफेक्ट दोस्तों: नौसिया, वोमिटिंग, स्लीपीनेस, डाइजीनेस, एलर्जिक रिएक्शन। तो दोस्तों आपको कुछ साइड इफेक्ट दिखता है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं, उनको इस बारे में बता सकते हैं। तो दोस्तों ये जो टोरेक्स कफ सिरप मार्केट में उपलब्ध है, इसका बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है दोस्तों कफ के लिए। तो दोस्तों इसका यूज़ कीजिए, आपके डॉक्टर की सलाह के अनुसार आप इसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ऐसी आने वाली बहुत सी प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देते रहूँगा, इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।